बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वहीद खान, आप देख रहे हैं वहीद खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं इस टाइम मौजूद हूं हिजाज़ स्टेशन मदीना मुनव्वरा में। इसके बारे में कुछ मुकामी लोगों से तफसीलात ये मिली हैं मुझे कि हिजाज़ स्टेशन इसको तुर्कों ने बनाया था और यहाँ पे जैसे सल्तनत उस्मानिया यहाँ पे हुकूमत की थी 600 साल तकरीबन। वो सामने आपको मस्जिद नज़र आ रही है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये भी तुर्कों के ज़माने में ही बनाई गई है और ये भी जो है हिजाज़ स्टेशन जो है इसके अंदर जाके अभी हम देखेंगे कि क्या क्या इसके अंदर मौजूद है और आपसे शेयर करेंगे, आपको भी दिखाएंगे ताकि आप लोग भी ज़ियारत कर सकें जो भी इसके अंदर है। 5 बजे का यहाँ टाइम होता है, बड़े शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए ये खुलता है। यहाँ पे थोड़े बहुत लोगों का रश है, ज़्यादा रश नहीं है, लेकिन अंदर जाके देखते हैं। अभी 5 बजने वाले हैं और आपको अंदर जाके मज़ीद चीज़ें मैं दिखाता हूँ। अभी यहाँ पे गेट खुल गया, आप देखते हैं कितना रश है यहाँ पे। और इस साइड पे मस्जिद है और इस साइड पे गेट खुला है। अभी अंदर जाके देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं और आपसे शेयर करते हैं। ये देखें, ये हॉट वाटर कंटेनर है तुर्कों के ज़माने का हॉट वाटर कंटेनर। ये पत्थर हैं ड्रेन मेड फ्रॉम वोल्केनिक रॉक, सॉरी। ये लार्ज ग्राइंडर फॉर pulverizing grain made from volcanic rock, मदीना। इस जगह को मदीना म्यूज़ियम के नाम से भी जाना जाता है। ये इस म्यूज़ियम की विंडो से बाहर का व्यू। ये आई थिंक उनके ट्रेडिशनल ड्रेसेस होंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है ड्रेस यूज्ड एज डेली बेसिस डेली वियर फॉर वुमेन इन मदीना। All markets in Madinah. These are the samples of embroidery work in Madinah during the past century. And coffee, symbol of genuine Saudi hospitality. Telephone attributed used to King Abdulaziz. Sword sword from the era of King Abdulaziz.
indication of the unification of the kingdom. ये इसका नक्शा है. Historical Riyadh. Metallic pen case with container for holding ink. ये लेटर के बारे में अरबिक में लिखा हुआ है जो मुझे समझ नहीं है. These are the pictures of the Prophet Mosque, 1907. तकरीबन 110 साल पुरानी पिक्चर्स. These are the general photograph of Madinah in the year 1907. Madinah al-Munawwara during the era of the first Saudi state. And Metalka type rifles. Quran Majid 12th century. ये भी 12वीं सदी के पुरानी मस्जिद है. ट्रायंगल फॉर कैलकुलेटिंग टाइम. इस तरह पुराने ज़माने में टाइम को कैलकुलेट किया जाता था. मैनुअल कैलेंडर फॉर ट्रैकिंग डेज एंड मंथ्स. पुराने ज़माने में इस तरीके से कैलेंडर होते थे. These are jars used for providing water to the attendants of the Prophet Holy Mosque. ये कमान है पुराने ज़माने का. और pot from Madinah within the first century. Al-Madinah है ना. Flintstone. Order for crushing grains.
वाटर बेसन मेड फ्रॉम वोल्केनिक रॉक बेस इन एलेक कॉर्नर अल मदीना। अब आप देख लें आजकल के कैसे होते हैं और ये पुराने ज़माने में कैसे होते हैं। शेप वही है, मॉडर्न हो गया ज़माना। Early Islamic inscription from Madinah dating back to the 3rd-2nd century। तो ये था जी मदीना मुनव्वरा का म्यूज़ियम। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। आज के व्लॉग से इतना ही। मज़ीद ज़ियारतों के लिए वहीद खान यूट्यूब ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें, अपना और सबका ख्याल रखें। अल्लाह ने के बाद।